नमस्कार मेरे भाइयों, ये देखिए आपके लिए 20 लीटर में बहुत बड़ा भैंस लेके आया हूँ। सेकंड इलेक्ट्रिशियन है, मुंह से 4 दांत है मेरे भाई। ये देखिए बहुत सुंदर क्वालिटी में, ये देखिए बिल्कुल प्यारा भैंस। घुमाइए भाई बारी। ये देखिए बहुत सुंदर, ले जाओ भाई। ये देखिए मेरे फुल बॉडी वेट भी अच्छा है, हाथी के माफिक है मेरे भाई।